أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, now we will start the question number 3 of exercise number 3.1. Use differentials to approximate the values of 4th root of 70. Question number 3 ka part number 1. And exercise number is 3.1. हमें approximate करना है fourth root of 17. इस question का solution निकालने से पहले अगर मैं आपको याद करवाऊँ ये भी initial method में जब आप किसी function का derivative find करते हैं तो आपको function given होता है y is equal to f of x और फिर आप इंक्रीमेंट इन द वैल्यू ऑफ y जो है वो फाइंड करते हैं फॉर एन इंक्रीमेंट इन द वैल्यू ऑफ x सो ये जो हमारे पास सेकंड स्टेप है इस स्टेप को हम लोग यूज करेंगे इस अप्रोक्सीमेशन के अंदर By using the symmetric property of equality, हम इसको यूं भी लिख सकते हैं f of x plus delta x जो है ये बराबर है y plus delta y and from the first equation so substituting the value of y from equation number 1 we will have here f of x plus delta y for delta x approaching to 0 This delta y is approximately equal to dy. So this equation number 2 will become f of x plus delta x is approximately equal to f of x plus dy. For a very small change in the value of x. And this thing is mentioned on our book here okay when delta x approaches to 0 the value of dy gets closer and closer to delta y so for very small values of delta x it is a page number 2 of this chapter 120 page So this dy or the differential of y will be approximately equal to the change in the value of function. So we can say that delta y is approximately equal to f prime of x dx because dy is equal to first derivative of the function multiplied by the differential of the independent variable x. So when we will replace this delta y with dy, this equality will change into the approximation so now by substituting the value of dy here we will have f of x plus delta x is approximately equal to f of x plus first derivative of the function multiplied dx And this formula we will use for this approximation. So formula that will be used for this question is f of x plus delta x is approximately equal to f of x plus first derivative of the function multiplied differential अब इस फॉर्मूले को अप्लाई करने के लिए हमें कितनी चीजें चाहिए ये तो हमें गिवन है क्वेश्चन में दूसरी चीज हमें डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन चाहिए और तीसरी चीज हमें dx की वैल्यू चाहिए डिफरेंशियल ऑफ x की वैल्यू चाहिए और f ऑफ x प्लस डेल्टा x हमें चाहिए सो लेट अस स्टार्ट द वर्क गिवन जो है हमें वो fourth root of 17
इन द फर्स्ट स्टेप वी विल रिप्लेस दिस 17 बाय ए वेरिएबल दैट इज एक्स. देन हमारे पास जो फंक्शन इस फोर्थ रूट ऑफ 17 को अप्रोक्सीमेट करेगा वो क्या बन जाएगा जी, लेट एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू फोर्थ रूट ऑफ एक्स. दिस इज द फर्स्ट स्टेप और इसको हम सपोजिशन स्टेप कहेंगे. देन वी विल फाइंड द इंक्रीमेंट दैट इज एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स विल बी इक्वल टू फोर्थ रूट ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स. नो हमें एक ऐसा नंबर चाहिए जिसकी फोर्थ पावर 17 के करीब तरीन है. चले 2 की पावर 4 हमारे पास 16 होता है, 3 की पावर 4 अगर हम ले लें तो दैट विल बी 81. तो ये चीज हमारे लिए ज्यादा सूटेबल है कि 2 की पावर 4 जो है वो हमारे पास 16 आता है जो कि करीब तरीन है किसके, 17 के. तो हम यहां पर यह कह देंगे कि लेट x इज इक्वल टू 16 एंड डेल्टा x इज इक्वल टू 1. x की जगह पे यहां पे हम 16 रिप्लेस करेंगे और डेल्टा x की जगह पे हम लोग 1 रिप्लेस करेंगे. क्यों? क्योंकि 16 इज द परफेक्ट फोर्थ रूट विच इज नियर टू द 17. सो इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, डेरिवेटिव ऑफ दिस फंक्शन फाइंड आउट करेंगे एफ ऑफ एक्स, क्योंकि हमें इस फॉर्मूले के अंदर फर्स्ट डेरिवेटिव की भी जरूरत है. सो डी बाय डी एक्स ऑफ एफ ऑफ एक्स विल बी इक्वल टू डी बाय डी एक्स ऑफ द फोर्थ रूट ऑफ एक्स, दैट इज डी बाय dx of x raised to the power 1 by 4. Power rule लगाएंगे इसके ऊपर, 1 by 4 x raised to the power 1 by 4 minus 1, 1 by 4 x raised to the power 4, LCM आ जाएगा हमारे पास 1 minus 4 and this will be 1 divided by 4 multiplied with x raised to the power minus 3 by 4. And first derivative of the function is equal to 1 divided by 4 multiplied with 1 divided by 4 multiplied x raised to the power 3 divided by 4. Now because we know that f of x plus delta x is approximately equal to f of x plus first derivative of the function multiplied with the differential of x. Putting the values, f of x plus delta x की जो value हमारे पास है वो fourth root of x plus delta x है. This is the first equation, this is the second equation. तो from second equation हमने इसकी value substitute की. This is approximately equal to f of x, जो फंक्शन हमने सपोज किया था दैट इज द फोर्थ रूट ऑफ x फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1. नो द फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ दिस फंक्शन इज 1 डिवाइडेड बाय 4 मल्टीप्लाइड विद x रेज्ड टू द पावर 3 डिवाइडेड बाय 4 एंड साथ हम dx लिख देंगे. नो वी नो दैट बिकॉज x इज इक्वल टू 16 एंड dx इज इक्वल टू 1. So putting the values, fourth root of 16 plus 1 is approximately equal to fourth root of 16 plus 1 divided by 4 multiplied 16 raised to the power 3 divided by 4 multiplied with 1.
सो फोर्थ रूट ऑफ 17 इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू दिस इज 2 रेज टू द पावर 4. अगर हम 16 की प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो हमारे पास जो 16 है वो बराबर था 2 रेज टू द पावर 4 के प्लस 1 डिवाइडेड बाय 4 मल्टीप्लाइड विद 2 रेज टू द पावर 4 3 डिवाइडेड बाय 4 मल्टीप्लाइड विद 1. सो वी विल हैव दिस रिजल्ट. फोर्थ रूट ऑफ 17 इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 2 प्लस 1 डिवाइडेड बाय 4 मल्टीप्लाइड विथ 2 रेज टू द पावर 3 बिकॉज ये पावर इस पावर से जाकर मल्टीप्लाई होगी. 4 मल्टीप्लाई 3 डिवाइडेड बाय 4 4 से 4 कैंसिल हो जाएगा एंड वी विल हैव 2 रेज टू द पावर 3. नो फोर्थ रूट ऑफ 4th root of 17 is approximately equal to 2 plus 1 divided by 2 का क्यूब 8 होता है और 8 for the 32. So 4th root of 17 is approximately equal to LCM 32 आ जाएगा और 32 multiplied 2 is equal to 64 plus 1. So, 4th root of 17 is approximately equal to 65 divided by 32. This is the result. इस सवाल को दोबारा मैं रिकॉल करवा देता हूँ कि इस क्वेश्चन के लिए हमने फर्स्ट ऑफ ऑल करना क्या, एक फंक्शन जो है वो हमने सपोज करना है जो फोर्थ रूट ऑफ 17 को अप्रोक्सीमेट कर सके. और वो हमारे पास क्या बनता है, जहाँ 17 है वहाँ पे हम एक्स लिख देंगे. तो हम फंक्शन को सपोज कर लेंगे दैट इज फोर्थ रूट ऑफ एक्स. फिर हम एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स फाइंड करेंगे और फिर उसके बाद हम एक्स और डेल्टा एक्स की वैल्यूज जो है वो गेस करेंगे कि हमारे पास जो 17 के 17 है इसके करीब तरीन जो परफेक्ट फोर्थ रूट है वो कौन सा है. तो इस केस के लिए तो हमारे पास 16 था तो हमने उसको गैस कर लिया. इसके बाद हम लोगों ने क्या करना होता है, जो डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन निकालना होता है, जब डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन हमारे पास आ जाए तो ये सारी की सारी वैल्यूज हमने इस फार्मूले में सब्स्टिट्यूट कर ली. इसकी वैल्यू हमारे पास ये आई है, इसकी वैल्यू ये आई थी. फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ दिस फंक्शन हमारे पास ये आया था डी एक्स, हमने यहाँ लिख दिया. अब हम इन तमाम की वैल्यूज जो है यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करेंगे तो हमारे पास ये रिजल्ट आया और आफ्टर डूइंग द सिंप्लीफिकेशन हमारे पास फाइनल फॉर्म ये आ गई और ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू है फोर्थ रूट ऑफ 17 के. क्वेश्चन नंबर 3 के पार्ट नंबर 2 में जो कि एक्सरसाइज नंबर 3.1 है, हमें कहा जा रहा है कि आप अप्रोक्सीमेट करें फिफ्थ रूट ऑफ 31. सॉल्यूशन, पहले फंक्शन सपोज करेंगे. अब 31 के करीब तरीन जो परफेक्ट फिफ्थ रूट है वो 32 है. तो पहले हम फंक्शन सपोज करते हैं कि लेट एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू फिफ्थ रूट ऑफ एक्स, जिसको हम लिख सकते हैं एक्स रेज टू द पावर 1/5. ये हमारा पहला स्टेप हो गया. दूसरा काम हमने क्या करना होता है, एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स हमने फाइंड करना है एंड इट विल बी फिफ्थ रूट ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स. पुट x equals to 32 and delta x equals to minus 1. हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि 31 के करीब तरीन जो परफेक्ट फिफ्थ रूट है वो क्या
टू रेज टू द पावर 5, दैट इज 32। मतलब अब एक ऐसा नंबर ढूंढना है जिसकी हम फिफ्थ पावर ले और आंसर इसके करीब तरीन आए, तो वो नंबर हमारे पास 2 की पावर 5 जो कि 32 है। अब 32 में हम क्या ऐड करें या क्या सब्ट्रैक्ट करें कि हम लोग 31 तक पहुंच जाए, तो 32 जो है वो ग्रेटर है 31 से और हमें इसमें से 1 माइनस करना पड़ेगा। तो जो चीज़ हमने माइनस करनी है उसको हम डेल्टा एक्स का नाम दे देते हैं। तो इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इस फंक्शन का डेरिवेटिव कैलकुलेट करेंगे, वही स्टेप्स जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किए। तो एफ ऑफ एक्स का जो डेरिवेटिव है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ये बराबर आ जाएगा डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स रेज टू द पावर 1/5। सो 1/5 मल्टीप्लाइड विद एक्स रेज टू द पावर 1/5 माइनस 1 एंड इट इज 1/5 मल्टीप्लाइड विद एक्स रेज टू द पावर -4/5, क्योंकि ये चीज़ हमारे पास ये बनेगी 1/5, एलसीएम हमारे पास 5 आ जाएगा, 1 माइनस 5 विल बी -4/5। अब मजीद सिंप्लीफाई करते हैं, तो 1/5 एक्स रेज टू द पावर 4/5, ये हमारे पास फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन आ गया विद रिस्पेक्ट टू एक्स, जिसको हम यूज करेंगे दिस इज द फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन। अब जनाब हम फॉर्मूला लिखते हैं, जितनी चीजें हमें चाहिए थी हमने सपोज कर ली, फंक्शन हम लोगों ने सपोज कर लिया, फंक्शन में इंक्रीमेंट जो है वो फाइंड आउट कर लिया, एक्स डेल्टा एक्स की वैल्यूज हमने सपोज कर ली और फर्स्ट डेरिवेटिव भी कैलकुलेट कर ली, और यही चीज़ें हमें ज़रूरी हैं अप्रोक्सीमेशन के लिए। और अप्रोक्सीमेशन करने के लिए जो हम फार्मूला यूज़ करते हैं, बिकॉज एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस एफ प्राइम ऑफ एक्स डी एक्स एंड नो पुटिंग द वैल्यूज एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स की जो वैल्यू हमारे पास आई है वो क्या आई है जी, फिफ्थ रूट ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू फिफ्थ रूट ऑफ एक्स, और जो इसका डेरिवेटिव था 1/5 मल्टीप्लाइड विद एक्स रेज टू द पावर 4/5, एक्स रेज टू द पावर 4/5 मल्टीप्लाई डी एक्स, पुट एक्स इक्वल्स टू 32 एंड डेल्टा एक्स इक्वल टू -1। सो फिफ्थ रूट ऑफ 32 -1 इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू फिफ्थ रूट ऑफ 32 प्लस 1/5 मल्टीप्लाइड विथ -1। नाउ फिफ्थ रूट ऑफ 32 -1 इज 31 इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू द फिफ्थ रूट ऑफ 32, बिकॉज वी कैन राइट 32 एज 2 raised to the power 5। सो फिफ्थ रूट ऑफ 2 raised to the power 5 प्लस 1/5 2 raised to the power 5 raised to the power 4/5 मल्टीप्लाइड विद -1। तो जनाब फिफ्थ रूट ऑफ 31 इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 2 माइनस -1 को जब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे या माइनस का साइन आ जाएगा 5 मल्टीप्लाई 2 raised to the power 5 मल्टीप्लाई 4/5 फिफ्थ रूट ऑफ 31 इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 2 -1/5 मल्टीप्लाइड विथ 2 raised to the power 4। सो फिफ्थ रूट ऑफ 31 इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 2 -1/5 मल्टीप्लाई 16। सो फिफ्थ रूट ऑफ
अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 2 माइनस 1 डिवाइडेड बाय 18. सो फिफ्थ रूट 31 इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 160 माइनस 1. सो फिफ्थ रूट ऑफ 31 इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 159 डिवाइडेड बाय 80. लो जी, हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, एक्सरसाइज नंबर 3.1. क्वेश्चन नंबर 3 एंड पार्ट नंबर इज आल्सो 3. मैं अप्रोक्सीमेट करना कॉस ऑफ 29 डिग्री की वैल्यू. सॉल्यूशन, लेट f of x is equal to cos of x. ये भाई पहली इक्वेशन हो गई. दूसरे स्टेप में हम क्या करेंगे, इसका इंक्रीमेंट फाइंड करेंगे. f of x plus delta x is equal to cos of x plus delta x. तीसरे स्टेप में ये हमारी दूसरी इक्वेशन हो गई. तीसरे स्टेप में हम लोग क्या करते हैं, ये पता करते हैं कि हमारे पास जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की मशहूर तरीन वैल्यूज हमें पता है, जैसे cos 30 हमें पता है जो कि काफ़ी मशहूर वैल्यू है, तो 29 के करीब तरीन जो हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की वैल्यूज हमें पता है, हम वो सपोज कर लेंगे x के बराबर. तो टेक x इक्वल्स टू 30 डिग्री, जो कि हमारे पास रेडियंस में पाई डिवाइडेड बाय 6 के बराबर आता है, एंड डेल्टा एक्स को हम लोग ले लेंगे 1 डिग्री, वो भी माइनस में, माइनस 1 डिग्री. और जो माइनस 1 डिग्री है ये इसमें माइनस पाई बाय 180 के बराबर होता है. तो ये हमने अब अपना जो है वो तीसरा स्टेप जो है वो परफॉर्म कर दिया. चौथे स्टेप में हम लोग डेरिवेटिव लेते हैं इस फंक्शन का. तो जो डी बाय डी एक्स ऑफ एफ ऑफ एक्स हमारे पास आएगा वो डी बाय डी एक्स ऑफ कॉस ऑफ एक्स है. So f prime of x is equal to minus sine of x. ये हमारा फोर्थ स्टेप है. हम इसको इक्वेशन नंबर 3 का नाम दे देते हैं. नो, हम फार्मूला यूज करेंगे अप्रोक्सीमेशन का, बिकॉज f ऑफ x प्लस डेल्टा x अप्रोक्सीमेटली बराबर होता है एफ ऑफ एक्स प्लस एफ प्राइम ऑफ एक्स डी एक्स. पुटिंग वैल्यूज, बिकॉज हमारे पास सेकेंड इक्वेशन से एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स जो है ये बराबर है कॉज ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स के, it is approximately equal to f of x is cos x plus the first derivative of this function is minus sin x and here dx. Putting x equals to 30 degree and 30 degree that is pi divided by 6. And delta x or dx equals to minus 1 degree and in radian it is minus pi by 180.
तो जो हम वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे वो रियल नंबर फॉर्म में हमने सब्सटीट्यूट करनी है, कभी भी हरगिज यहाँ पे हमने 1 डिग्री सब्सटीट्यूट नहीं करना, क्योंकि डिग्री एक रियल नंबर नहीं है। लेकिन रेडियंस में जो हमारे पास एंगल्स की वैल्यूज होती हैं वो रियल नंबर्स की फॉर्म में होती हैं, सो देयरफॉर हम यहाँ पे माइनस पाई बाय 180 जो है उसको यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे। सो कॉज ऑफ जो एक्स है हमारे पास ये आ जाएगा जी 30 डिग्री माइनस 1 डिग्री, या मैं ऐसे भी इसको लिख सकता हूँ 30 डिग्री प्लस माइनस 1 डिग्री, दैट इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू कॉज ऑफ 30 डिग्री लिखें या पाई बाय 6 लिखें, माइनस साइन ऑफ 30 डिग्री, बट डी एक्स की वैल्यू जो हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे वो रेडियंस में करेंगे, क्योंकि रेडियंस में जब हम एंगल को मेजर करते हैं तो वो हमें असल में एंगल की रियल नंबर्स की फॉर्म में वैल्यूज मिल रही होती हैं, तो यहाँ पे हम कोई रियल नंबर जो है वो सब्सटीट्यूट करेंगे। सो अब मैं इसको आगे मजीद सिंप्लीफाई करता हूँ, तो जो कॉज ऑफ ए हमारे पास आ जाएगा 30 डिग्री माइनस 1 डिग्री इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू कॉज ऑफ 30 डिग्री की जो हमारे पास वैल्यू है वो स्क्वायर रूट 3/2 है, माइनस जो साइन 30 डिग्री की वैल्यू है हमारे पास 1/2 है, और मैं माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये साइन प्लस हो जाएगा, एंड हियर वी हैव पाई बाय 180। अब इन तमाम वैल्यूज को हम लोग जो है वो मल्टीप्लाई करेंगे, और फिर जैसे ये हमारे पास जो वैल्यूज इनको हम मल्टीप्लाई करेंगे फिर इसमें एडअप कर देंगे, तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा कॉज ऑफ 30 डिग्री माइनस 1 डिग्री इज 29 डिग्री, एंड इट इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 0.8660 प्लस, वन बाय टू को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे पाई बाय 180 के साथ तो जो हमारे पास रिजल्ट आएगा दैट इज 0.0087। अब इन दोनों नंबर्स को हम लोग एडअप कर लेते हैं, सो कॉज ऑफ 29 डिग्री की जो हमारे पास अप्रोक्सीमेट वैल्यू आएगी वो जी 0.8747। नाउ वी विल सॉल्व द क्वेश्चन नंबर 3 एंड इट्स पार्ट नंबर 4, एक्सरसाइज नंबर 3.1, क्वेश्चन नंबर 3 एंड इट्स पार्ट नंबर 4। क्वेश्चन ये है जी कि अप्रोक्सीमेट करें डिफरेंशियल्स को यूज करके साइन ऑफ 61 डिग्री की वैल्यू, तो सॉल्यूशन में हमें जो चीजें फाइंड करनी है, पहली बात तो हमें फंक्शन जो है वो सपोज करना पड़ेगा पहला काम, दूसरा काम हमने क्या करना होता है एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स फाइंड करना होता है, तीसरे स्टेप में हम लोग एक्स की कुछ वैल्यू चूज करते हैं और फिर डेल्टा एक्स की कुछ वैल्यू चूज करते हैं, चौथे स्टेप में हम लोग जो फंक्शन हमारा गिवन होता है हम उसका डेरिवेटिव फाइंड कर लेते हैं, और पांचवें स्टेप में जाके हम लोग जो अप्रोक्सीमेशन फंक्शन होता है एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स जो हमारा फार्मूला है, जो अप्रोक्सीमेशन का हमारे पास फंक्शन की फार्मूला है हम उसको लिखेंगे और उसके अंदर वैल्यू उसको सब्सटीट्यूट कर देंगे एफ ऑफ एक्स प्लस एफ प्राइम ऑफ एक्स डी एक्स। सो पहला काम हमारा जी हमने फंक्शन सपोज करना, तो साइन ऑफ 61 डिग्री को साइन फंक्शन ही अप्रोक्सीमेट करेगा, तो हम ये कह देंगे लेट अस सपोज दैट एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू साइन ऑफ एक्स, ये हमारी पहली इक्वेशन होगी। दूसरी इक्वेशन जो हमारे पास आएगी एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स इज इक्वल टू साइन ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स, ये हम क्यों फाइंड करते हैं क्योंकि हमें ये चीज़ें यूज करनी है, ये हमारी इक्वेशन नंबर 2 हो गई। अब हमें साइन 60 डिग्री की वैल्यू पता होती है जो कि 61 के करीब तरीन है, तो हम कह देंगे टेक एक्स इक्वल्स टू 60 डिग्री दैट इज पाई बाय 3 रेडियंस, और रेडियन मेजर जो है वो हमें रियल नंबर्स की फॉर्म में एंगल्स की वैल्यूज देती हैं,
एंड डेल्टा एक्स को हम कह देंगे कि दिस इज 1 डिग्री आर पाई बाय 180। अब आगे वाला जो हमारा स्टेप है, तीन स्टेप्स हम कर चुके हैं, फंक्शन सपोज कर लिया, इंक्रीमेंट फाइंड कर लिया और एक्स की वैल्यू भी हमने जो है वो गैस कर ली और डेल्टा एक्स की वैल्यू भी हमने गैस कर ली। और अब हमारा जो आगे वाला स्टेप है वो डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन हमने फाइंड करना। तो फंक्शन हमें गिवन है साइन एक्स, तो डी बाय डी एक्स ऑफ एफ ऑफ एक्स जो है वो हमारे पास डी बाय डी एक्स ऑफ साइन एक्स बराबर होगा, दिस इज फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन, और साइन एक्स का जो डेरिवेटिव है वो कॉस एक्स होता है जी। सारी चीज़ें हमें मिल गई हैं, अब हम जो अप्रोक्सीमेशन ऑफ द फंक्शन का फार्मूला है उसके अंदर सारी चीज़ें सब्सटीट्यूट करेंगे, बिकॉज वी नो दैट एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स जो है ये अप्रोक्सीमेटली बराबर होता है एफ ऑफ एक्स प्लस एफ प्राइम ऑफ एक्स डी एक्स। नो पुटिंग द वैल्यूज, एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स जो हमारे पास है वो साइन एक्स प्लस डेल्टा एक्स के बराबर, हम यहाँ सब्सटीट्यूट करेंगे साइन एक्स प्लस डेल्टा एक्स इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू, और एफ ऑफ एक्स जो है वो फर्स्ट हमारी जो इक्वेशन है उसमें हमें साइन एफ एक्स के बराबर हमने इसको सपोज किया हुआ, और जो फर्स्ट डेरिवेटिव है साइन फंक्शन का दैट इज कॉस ऑफ एक्स, और साथ हम इसके डी एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे। सो पुट करेंगे जी x equals to 60 degree, that is equal to pi by 3 radians, and delta x or dx equals to probably 1 degree, और radians में ये क्या होता है pi by 180। और हम यहाँ पे 1 degree substitute नहीं कर सकते dx, कर सकते dx की जगह पे, क्योंकि degree जो है वो real numbers की form में हमें एंगल की वैल्यूज प्रोवाइड नहीं करता। सो सब्सटीट्यूट करते हैं वैल्यूज को, साइन ऑफ 60 डिग्री एक्स के जगह पे डाल दिया प्लस, और डेल्टा एक्स के जगह पे हम लोगों ने 1 डिग्री पुट किया, दिस विल बी अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू साइन ऑफ 60 डिग्री प्लस कॉस ऑफ 60 डिग्री मल्टीप्लाइड विद पाई बाय 180। साइन ऑफ 61 डिग्री इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू, साइन ऑफ 60 डिग्री जो है वो हमारे पास स्क्वायर रूट ऑफ 3 डिवाइडेड बाय 2 के बराबर होता है प्लस कॉस 60 डिग्री हमारे पास 1 बाय 2 के बराबर होता है, पाई की वैल्यू उसे 3.14 होती है। साइन ऑफ 61 डिग्री इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू, दिस इज 0.8660 3/2 की वैल्यू 0.8660 के बराबर होती है, और इसकी वैल्यू जो हमारे पास आ गई है, नाउ एडिंग दीज टू नंबर्स, साइन ऑफ 61 डिग्री इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 0.8747 एंड दिस इज द आंसर। अप्रोक्सीमेशन शुरू करने से पहले एक बात अपने जहन में रखिए कि अप्रोक्सीमेशन में जो फार्मूला यूज होगा वो फार्मूला ये है, एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस एफ प्राइम ऑफ एक्स डी एक्स, ये फार्मूला हम क्वेश्चन नंबर 3 में यूज करेंगे। तो इस फार्मूले को यूज करने के लिए हमें कितनी चीजें चाहिए, पहली बात तो फंक्शन चाहिए एफ ऑफ एक्स चाहिए, दूसरी चीज हमें एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स जो है ये पता होना चाहिए, तीसरी चीज इसके अंदर डी एक्स यूज हो रहा है और एक्स भी यूज हो रहा है, डेल्टा एक्स और एक्स, हमें इन दोनों की वैल्यूज पता होनी चाहिए कि ये एक्स किसके बराबर होगा, डेल्टा एक्स किसके बराबर होगा, चौथी चीज हमें फंक्शन का डेरिवेटिव भी पता होना चाहिए, और फिर सब यह कि इस फॉर्मूले एफ ऑफ एक्स प्लस डेल्टा एक्स इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन मल्टीप्लाइड डी एक्स में हम ये जो वैल्यूज हम इन चार स्टेप्स में फाइंड आउट करेंगे, हम इसके अंदर सब्सटीट्यूट करेंगे और फाइनली हमारा फंक्शन जो है वो अप्रोक्सीमेट हो जाएगा। सो आइए अपने काम का आगाज करते हैं।